टंग टडंग। तो देखो बच्चों, हमारे पास है रेड ट्रैक्टर और ये हरा ट्रैक्टर। तो देखो बच्चों, हम नदी के किनारे आए हैं। तो चलो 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 ड्राइवर आगे चलो। तो बच्चों देखो, हमारे दोनों ट्रैक्टर पानी से जा रहे हैं। अरे अरे ट्रैक्टर, जल्दी जल्दी पानी से बाहर आओ, हमें आगे जाना है। चलो चलो चलो। तो देखो बच्चों, हमारे दोनों ट्रैक्टर पानी से बाहर आ गए। तो चलो ड्राइवर आगे चलते हैं। चलो चलो चलो। अरे रुको ड्राइवर, देखो बच्चों, यहाँ पर तो एरोप्लेन है। देखो बच्चों, ये पिंक वाला एरोप्लेन है। कितना अच्छा है, ज़्ज़ करके उड़ता है। चलो इसको हम अपने ट्रैक्टर के ट्रॉली में रखते हैं। और ये देखो, ये ऑरेंज वाला प्लेन है। देखो बच्चों, कितना बढ़िया और अच्छा प्लेन है। ये भी ज़्ज़ करके उड़ता है। चलो इसको हम अपनी ट्रॉली में रखते हैं। तो चलो ड्राइवर आगे चलो। बच्चों, हम नदी से गुजर रहे हैं। अरे अरे ड्राइवर रुक जाओ। अरे देखो बच्चों, यहाँ पर तो बस है। वाह, कितनी प्यारी बस है। तो चलो बच्चों, इसको ट्रॉली में रखते हैं। ड्राइवर आगे चलो। बच्चों देखो, हमारे दोनों ट्रैक्टर कैसे चल रहे हैं। अरे अरे रुक जाओ ड्राइवर। देखो बच्चों, यहाँ तो कारें हैं। चलो इनको निकालते हैं। देखो, ये तो येलो कार है, ये तो रोड रेसिंग कार है। तो चलो बच्चों, इस कार को हम अपने ट्रॉली में रखते हैं। चलो चलो चलो। और देखो, इस गाड़ी के तो पहिए कितने बड़े हैं। इस येलो कार को भी हम अपने ट्रैक्टर की ट्रॉली में रखते हैं। तो चलो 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 ड्राइवर आगे चलो, हमें बहुत दूर जाना है। देखो बच्चों, नदी के किनारे हमारे ट्रैक्टर कैसे चल रहे हैं। ये तो बहुत पावरफुल है। अरे ड्राइवर रुक जाओ। अरे बच्चों ये देखो, यहाँ तो पानी में एक कार डूबी हुई है। चलो इसको निकालते हैं। ये तो बहुत अच्छी कार है, ये भी एक येलो कार है। तो चलो इसको भी ट्रैक्टर की ट्रॉली में रखते हैं। तो बच्चों, हमारी दोनों ट्रॉलियां गाड़ियों से भर चुकी है। चलो हम नदी से बाहर निकलते हैं। हमारा नदी का सफर तो कितना खतरनाक है बच्चों। हमने कैसे नदी पार कर ली और हमें मिल गई ढेर सारी गाड़ियाँ। देखो देखो देखो। तो बच्चों बाय बाय।